मूवी में यूज होने वाले ये साउंड इफेक्ट कैसे रिकॉर्ड होते हैं ये देख के आप हैरान हो जाएंगे। मूवी में आप ये जो पटाखों की आवाज सुनते हो ना, ये कुछ इस तरह बलून पे कार को चलाकर रिकॉर्ड की जाती है। मूवी में जो आपको ये घोड़ा दौड़ता हुआ दिखता है, उसके पैरों की आवाज पत्थरों से कुछ इस तरह रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 3, जब मूवी में किसी को कीचड़ पे चलते हुए दिखाते हैं तो उसका साउंड कुछ इस तरह रिकॉर्ड किया जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब।